हाय फ्रेंड्स। इस वीकेंड हम लोग बाइक ट्रिप पे जा रहे हैं, तो थोड़ा सा जो भी इक्विपमेंट हम लेके जाएंगे उसमें से कुछ मैं आपको शो करना चाहता हूँ। सो आई विल स्टार्ट विद द रेन कोट आई हैव। इट्स फ्रॉम Decathlon। महंगा नहीं था, 700 रुपये के आसपास आया था ये, और बहुत अच्छी क्वालिटी है, कॉम्पैक्ट है। फिर ये बंजी कॉर्ड ली थी सो दैट आई कैन टक माई लगेज। और ये रिफ्लेक्टर्स है, यू कैन वेयर इट ऑन योर टी शर्ट, जैकेट, एनीथिंग। बहुत अच्छे से काम करते हैं। ये मेरे रॉयल इनफील्ड के ग्लव्स हैं। सो फार सो गुड, नॉट बैड। इट्स बीन एन ईयर आई एम यूजिंग इट। ये मेरा जेबिल फ्लिप 7, सॉरी। ये मेरे ईयरबड्स, ये हेलमेट है। आई हैव ऑर्डर्ड फ्यू मोर थिंग्स, आई लेट यू नो। होप आप लोगों को वीडियो पसंद आए। ये जस्ट अ बिगिनर किट फॉर अ बाइक राइड। आई विल कीप यू पोस्टेड।